नमस्कार गाइस, आज फिर से और एक नया वीडियो लेके आया हूँ आप लोग के लिए। आप लोग देख पा रहे होंगे, ये देखिए, ये जो एसी पाइप था, ये एसी पाइप देखिए यहाँ से ये रबर वाला जो होता है ना, यहाँ से ये कट गया है। ये देखिए कितना बड़ा छेदा हो गया था इसमें। देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे, ये देखिए अभी इसमें ये जो एसी पाइप है ये अभी नया लग गया है। ये देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे, ये नया फिटिंग हो गया है अभी। ये देखिए एसी पाइप जो होता है ना, ये हुंडई i10 का है, i20 में भी लगता है। ये देखिए ये नया पाइप है ना, ये जो नया पाइप होता है, ये नया पाइप इसमें कट के हम लगा दिया है अभी। अभी हमारा शॉप जो है टाउन बाउंड्री में जो शॉप था वो अभी पहले पहले वो अभी आप लोग देख पा रहे होंगे अनार रेडिएटर पार्ट्स, जो एसी पाइप, रेडिएटर रिपेयरिंग, नया जो सामान मिलता है। ये देखिए यहाँ पर ये हार्डवेयर का एक तो दुकान है, उसका साथ में अभी ओपनिंग हुआ है, नया ओपनिंग हुआ है। पहले आपका वहाँ पर था वो बाइकर बॉय था, एक तो बाइकर बॉय का बगल में ही था, उसका बगल में था। अभी उससे 6-7 दुकान पार करके, मतलब जो शॉप होता है ना, पार करके अभी यहाँ पर आया हुआ है। ये आप लोग देख पा रहे होंगे। ये देखिए ये इधर में ट्रैक्टर का डीलर भी एक तो है, ये ट्रैक्टर डीलर का साथ में ही है। ये हार्डवेयर दुकान है, हार्डवेयर का जो शॉप होता है ना, उस शॉप का बगल में है। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।